लाइफ इज कम्प्लीट चेंज फॉर ऑल दोस पीपल दोस आर थिंकिंग आउट देयर कि नहीं मैं आज से 8 साल बाद चीफ एयर बनूंगा, गाइस अक्षय भट्ट ने वही सोचा होगा कुछ साल पहले व्हेन ही स्टार्टेड कि मैं भी इस दिन चीफ एयर बनूंगा, बट सडनली लाइफ हैज योर ओन प्लान्स। हाय एवरीवन, जय हिंद, जय भारत, जय माता दी। वेलकम टू माय YouTube चैनल मोशन एवी डिकोडेड, एंड टुडे आई हैव गॉट माय फ्रेंड अक्षय भट्ट विद मी। फॉर ऑल दोस पीपल हु डू नॉट नो हिम, आई वुड लव टू इंट्रोड्यूस हिम टू यू गाइस। ही इज माय बैचमेट, वी बोथ स्टडीड टुगेदर फॉर 4 इयर्स एट MERI कोलकाता। It has been one of the best journeys of my life. Absolutely. If you would say that, he has sailed at the rank of, I guess, Akshay Bhatji as a second engineer. Third engineer, but I cleared second. Achha, you cleared your MEO class second, but you sailed as a third. In which company were you sailing last? Anglo-Eastern. Achha, you were sailing with Anglo-Eastern. So Akshay Bhatt was a sailing third engineer, but had cleared his MEO class two, and then he decided to quit sailing. So this is going to be a video of a different domain altogether. So let's just start. So Akshay ji, first thing is here, we have been batchmates all together and we have been meeting after a long, long time, maybe approximately around 10 years. 10 years, yeah. Right? So bhai, ye batao ki, what was the reason that you decided to quit sailing? Okay. So mera kya tha ki, I always was fascinated by engineering, in particular mechanical engineering, electrical engineering and the likes, jo ship mein obviously hame milta hai in abundance. So mera reason ye tha ki, after having had some experience on the ship, on the operation and maintenance aspect of things, meri curiosity thi thoda, aur I wanted to do design. I wanted to get myself into the design aspect of the same machinery jo hum ship pe use karte hain. To mujhe laga, I have at that point when I decided to pursue other opportunities, shore opportunities, mujhe laga ki bhai mere paas I have about 30 months of experience roughly, so let's see ki kya main design side of the shipping mein ja sakta hu. Given that मेरे पास operation and maintenance का experience भी है, so I can probably use that experience जो शायद उन designers के पास ना हो जो right from the college they are in the design side of things, right? And मेरा थोड़ा shore में shift होने का एक agenda भी था. I also wanted to get a shore, try a shore life. मेरे पास class 2 का ticket था, so I knew that I am now in a very stable position in the shipping, so अगर मुझे ज़रूरत पड़ेगी तो I can come back to the shipping. शिपिंग जो है उसने मुझे एक इतना स्ट्रॉन्ग बैकअप दिया है, जो आई वुड लाइक टू रीइटरेट दिस फैक्ट कि आई वॉज फीलिंग कम्फर्टेबल टू टेक दिस लीप ऑफ फेथ. तो बस मेरा यही एजेंडा था कि लेट्स ट्राई कि क्या मैं डिज़ाइन साइड ऑफ थिंग्स में जा सकता हूँ. ओके, सो इट्स बीन जस्ट आई पुट द अनदर क्वेश्चन. सी द बेस्ट पॉइंट अबाउट मर्चेंट नेवी, पीपल टेल मी कि व्हाई वन शुड जॉइन मर्चेंट नेवी, सी इट गेव हिम अ बिग बैकअप कि व्हाट इफ ही फेल्स. सी नोबडी वांट्स यू, बट इफ ही फेल्स he always knows that he has a backup called merchant navy out there and he can join back, right? Mm-hmm. Sir, yeah. So Akshay ji, that again, so you thought ki bhai shore mein jate hain and I will go for the design part. So then what was your next step? Okay, right, once decided. Absolutely. So once mera ye decision tha, to as mariners jab hum log aate hain apni leave mein 3-4 months ki, main aaya, I thought ki let's find out ki higher level education mein kya kar sakta hu. आई न्यू कि मेरे पास शिपिंग का एक्सपीरियंस है, बट आई ऑल्सो न्यू कि फॉरेन कंट्रीज़ में थोड़ा सा एक कभी कभी डिग्री की ज़रूरत पड़ती है. तो अगर मेरे पास थोड़ा सा एक एकेडमिक क्रेडिबिलिटी भी आ जाए एंड नॉट जस्ट शिपिंग एक्सपीरियंस, तो मे बी आई विल गेट माई सेल्फ इन टू अ गुड पोजिशन. तो मैंने मास्टर्स के लिए, बिकॉज जैसे एज आई सेड कि मैं हमेशा इंजीनियरिंग साइड में इंटरेस्टेड था, मुझे लोगों ने कहा कि आप MBA भी कर सकते हो, विच इज़ गुड फॉर मैनी पीपल जिन्हें मैनेजमेंट साइड में जाना होता है, बट मुझे टेक्निकल साइड में, इंजीनियरिंग साइड में रहना था. सो आई थॉट कि चलो लेट्स फाइंड आउट व्हाट आर द MBA मास्टर्स डिग्री अवेलेबल इन मरीन इंजीनियरिंग इटसेल्फ. ओके, क्योंकि आई वांटेड टू बिल्ड ऑन दैट एक्सपीरियंस जो मेरे पास था, रादर देन कि भाई अब शिपिंग छोड़ के ट्राइंग समथिंग न्यू वेंचर कंप्लीट फ्रॉम स्क्रैच. हाँ, एग्जैक्टली. तो मैंने मास्टर्स की प्रोग्राम्स ढूंढने शुरू किए जो स्पेसिफिकली मरीन इंजीनियरिंग में थे. तो मुझे US में अपॉर्चुनिटीज नज़र आई, कुछ US में बहुत अच्छे कॉलेजेस हैं, न्यूयॉर्क में भी है, एक फ्लोरिडा इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी भी है, एंड लाइक वाइज मैंने UK में भी एक्सप्लोर किया. मैं चाह रहा था प्रेफरेबली मैं इंग्लिश स्पीकिंग कंट्री में जाऊँ, जहाँ पे मुझे वो एक वन लेस थिंग टू वरी अबाउट कि आपको कल्चरल स्टडी करनी पड़ेगी, थोड़ा सा लैंग्वेज अपनी अपडेट करनी पड़ेगी. तो मुझे UK में अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ दिखी. UK में थोड़ा सा मरीन का बैकग्राउंड भी है, दे यूज़ टू हैव अ वेरी बिग फ्लीट बैक इन द डे, जब वो थोड़े से एक्टिवली देवर टेकिंग कंट्रोल ऑफ द वर्ल्ड, तो उनकी अच्छी फ्लीट थी. तो उनका काफ़ी मरीन का अभी भी वहाँ पे अच्छी एजुकेशन है, एंड आई थिंक बहुत सारे हमारे सेलर्स भी जाते हैं ना क्लास एग्जाम्स देने के लिए करने. तो जब मैं शिप, जैसे आई वाज सेइंग कि जब मैं अपने शिप से वापस आया एंड आई वाज ऑन माय वेकेशन, तो मैंने ये मास्टर्स प्रोग्राम जब ढूंढना शुरू किए, तो आई सेलेक्टेड, आई डाउन सेलेक्टेड आई थिंक
6 or 7 यूनिवर्सिटीज़, थोड़ी सी यूके में थी, एक हमारी नॉर्वे में है NTU नॉर्वेजियन टेक्निकल यूनिवर्सिटी, एक आई थिंक हमारी सिंगापुर में भी है NTNU नानयांग टेक्निकल यूनिवर्सिटी करके, एंड US में एक फ्लोरिडा स्टेट। तो मैंने आई वॉन्टेड टू कीप ऑल ऑप्शन ओपन, मैंने 5-6 यूनिवर्सिटीज़ का अपनी शॉर्टलिस्ट करी जिसमें मुझे आई थॉट कि आई हैड अ गुड चांस, प्लस दोज यूनिवर्सिटीज़ उनके जो करिकुलम थे, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू सी कि आप वहाँ क्या पढ़ने जा रहे हो, बिकॉज जस्ट हैविंग अ डिग्री इज़ नॉट एज इम्पॉर्टेंट एज ट्राइंग टू अलाइन योर करियर एस्पिरेशंस विथ द यूनिवर्सिटी एकेडेमिया जो आपको वहाँ पे मिलेगा। right. तो मैंने थोड़ा सा कोर्सेज देखे वहाँ पे क्या है, तो मैंने देखा कि ये कुछ यूनिवर्सिटीज़ हैं विच आर वेरी गुड प्रॉबेबली फॉर मी। तो मेरा फर्स्ट स्टेप था कि हाउ डू आई क्रैक द एग्जाम्स। तो मुझे ये लगता है कि शिपिंग में रह के एक जो शिपिंग एनवायरनमेंट होता है और शिपिंग में पहुँचने के पीछे जो स्ट्रगल होती है, जो शायद यहाँ स्टूडेंट्स आज कर रहे हैं हमारे इस कैंपस में यहाँ पे, तो उसने मुझे ये एक्सपीरियंस दिया कि भाई एवरीथिंग इज़ पॉसिबल, यू जस्ट हैव टू हैव अ प्लान। तो मेरा ये प्लान था कि मैंने यूनिवर्सिटी सेलेक्ट करी, मैंने कहा हाउ डू आई क्रैक द एग्जाम्स, मुझे पता चला कि मुझे GRE का एग्ज़ाम क्रैक करना है टू गेट इनटू मोस्ट ऑफ द गुड यूनिवर्सिटीज़। तो मैंने GRE की कोचिंग ली फॉर अ फ्यू मंथ्स, बिकॉज मैं शिपिंग में आई वॉज देयर फॉर सम टाइम, तो मेरा थोड़ा सा टच छूट गया था सब्जेक्ट्स के साथ, एंड आई वॉन्टेड अ लिटिल बिट ऑफ गाइडेंस। तो मैंने 3-4 महीने GRE की कोचिंग करी जहाँ पर मुझे थोड़ा सा अपॉर्चुनिटी मिली समझने का कि वॉट इज़ द कोर्स वर्क, वॉट इज़ द करिकुलम, और उसके बाद बस मैंने GRE का एग्ज़ाम दिया। मुझे UK के लिए एक IELTS का एग्ज़ाम भी देना पड़ा, वो भी मैंने दिया। उसके बाद जो हमारा UK का एंड और कंट्रीज़ का जो एप्लीकेशन प्रोसेस होता है वो काफ़ी लेंथी एंड कम्बर्सम होता है, तो उसके लिए प्लानिंग करनी थोड़ी सी ज़रूरी है। तो वहाँ पर मैंने अपनी कॉलेज में जाके DMET में जाके अपने प्रोफेसर से लेटर ऑफ रेफरेंस लिए, मैंने फाइनेंशियल प्लानिंग करी, एंड यहाँ पे मैं कहूँगा जो मेरा बैकग्राउंड था मरीन इंजीनियरिंग का, उसने मुझे बहुत हेल्प, शिपिंग का रादर बहुत हेल्प किया, बिकॉज आई हैड अ गुड फाइनेंशियल बैकिंग एट दैट पॉइंट। मैंने थोड़ी सेविंग्स कर रखी थी, आई ऑलवेज हैड इन माइंड कि मैं कुछ शोर पे वेंचर करना चाहूँगा, तो आई हैड सम फाइनेंशियल बैकिंग जो मैंने कर रखी थी जनरेट, तो उसने मुझे वो कॉन्फिडेंस दिया कि आई कैन गो देयर, मुझे इमिडिएटली शिप ज्वाइन करने की ज़रूरत नहीं है, आई कैन गिव अ फेयर गुड अटेम्प्ट एट न्यू यूनिवर्सिटीज़, आई कैन ट्राई एंड क्रैक द एग्ज़ाम्स, एंड अगर मेरा वहाँ हो जाएगा तो आई विल हैव सम फाइनेंशियल एसेट टू स्टार्ट विथ। तो ये एक थोड़ा सा प्रोसेस था जो आई थिंक मेरे लिए इट वॉज प्रॉब्ली 1 साल का प्रोसेस था, राइट फ्रॉम द पॉइंट जब मैं शिप से उतरा टू द पॉइंट जब मेरे ऑफर लेटर आना शुरू हो गए यूनिवर्सिटीज़ में, और फिर मैंने वो यूनिवर्सिटीज़ ज्वाइन करी। तो काफ़ी आई वुड से जर्नी चैलेंजिंग थी, बिकॉज शिपिंग में एक मेरे साथ पर्सनली जो एक्सपीरियंस था वो ये था कि मैं जब शिपिंग में इन्वॉल्व था, आई हैड लॉस्ट अ लिटिल बिट टच ऑफ कि आउटर वर्ल्ड में क्या हो रहा है, व्हाट आर द यूनिवर्सिटीज़ जो मरीन में अच्छी हैं जनरली, व्हाट इज़ द ट्रेंड, कौन सी यूनिवर्सिटीज़ में ज़्यादा, सॉरी कौन सी कंट्रीज़ में ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ हैं। तो उस प्रोसेस को समझने में थोड़ा सा टाइम लगा, बट देन अगेन जो मरीन का एक्सपीरियंस होता है जहाँ पे एग्जैक्टली जैसा शिप में होता है कि भाई शिप में यू आर ऑन योर ओन, राइट, जब कोई प्रॉब्लम्स आती हैं चाहे डेक में चाहे इंजन साइड में, जो भी बैकअप है वो आपका शिप में है, शोर से बैकअप अगर इफ यू आर इन द मिडिल ऑफ द सी तो नहीं होता है। तो वो एक जो माइंडसेट होता है दैट रियली हेल्प मी इन फिगरिंग आउट अ प्लान अ पाथ फॉर माई सेल्फ। तो ये आई थिंक मैं ज़रूर ऐड करना चाहूँगा। ओके ग्रेट, सो दिस इज ऑल अबाउट व्हाट यू कैन से यू सिलेक्टेड कि मुझे यू वॉन्ट टू गो फॉर टेक्निकल, यू वॉन्टेड टू कैरी ऑन विद द बैकग्राउंड दैट यू हैव गॉट, दैट इज इन टेक्निकल मरीन बैकग्राउंड, यू हैड योर फाइनेंसेस सॉर्टेड, यू सिलेक्टेड UK, अ कॉलेज इन UK, एंड यू वेंट फॉर द, व्हाट वाज द नेम ऑफ द कॉलेज दैट यू डिड योर MS फ्रॉम? आई डिड माय MS फ्रॉम यूनिवर्सिटी कॉलेज लंदन। यूनिवर्सिटी कॉलेज, सो यू वर इन लंदन, राइट? या, दैट इज गुड। सो हाउ मेनी इयर्स डिड यू डू दिस MS कोर्स आउट देयर फॉर? फॉर 1 ईयर। फॉर 1 ईयर, हां, UK में जनरली इट्स अ 1 ईयर प्रोग्राम। सॉरी, मेरी नॉलेज बहुत खराब है इस मामले में, तो मैं ज्यादा जानता नहीं हूं, बट अगेन दिस इज इंपॉर्टेंट। सो नेक्स्ट क्वेश्चन दैट इज कि चलिए अब आप कॉलेज में चले गए, फाइनेंसिस पूरे के पूरे ड्रेन आउट हो गए, और 1 साल के अंदर आपने MS करना है, एंड कितने महीने का वीज़ा मिला था आपको? मुझे मिला था 14 मंथ्स का। 14 मंथ्स का एजुकेशन वीज़ा, 12 मंथ्स का कोर्स है, और ये तो बिल्कुल रॉकेट लगा होगा दैट यू हैव टू समहाउ गेट अ जॉब आउट देयर। एब्सोल्युटली। सो दैट वुड हैव बीन वन ऑफ द मोस्ट स्ट्रगलिंग फेजेस ऑफ लाइफ इफ आई बिलीव दैट, नहीं? एब्सोल्युटली, इट वाज रियली अ प्रेशर कुकर सिचुएशन, मैं कहना चाहूंगा। राइट फ्रॉम द डे 1 प्रेशर था, लेकिन फिर वही है कि जो शिप में एक्सपीरियंस था, जो शिप आपको एक
I would go to the extent of saying एक character building होती है जो आपकी shipping experience में, वो मुझे नहीं लगता शायद किसी और profession में आपको मिल पाती है. तो मुझे पता था ये मेरा goal है, मेरे 12 months का program है, plus 2 months का मेरे पास extra grace period है before मेरा expire हो जाएगा visa and I will have to leave the country if I don't have a job. तो मैंने अपनी पढ़ाई शुरू करी and I must also add कि जब मैंने पढ़ाई शुरू करी तो because मेरी लास्ट एजुकेशन थी वो 2008 में कंप्लीट हो गई थी एंड दिस वाज 2014. तो वहाँ 6 साल का गैप आ गया था, तो मुझे थोड़ा सा टाइम लगा पिकअप करने में. जब मैं क्लास में आया, कई सारे लोग थे जो स्ट्रेट फ्रॉम द यूनिवर्सिटी आए थे या कुछ साल के एक्सपीरियंस के आए थे, बट दे वर स्टिल ऑन द श्योर जॉब. दे हैड फॉर एग्जाम्पल अ वेरी गुड एक्सपीरियंस इन थिंग्स लाइक माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस, जो मेरा उतना नहीं था बिकॉज मैं वहाँ, मेरा थोड़ा हैंड्स ऑन जॉब था. राइट. हम लोग कंप्यूटर में बहुत कमजोर होते हैं, नीदर एमएस ऑफिस, MS Excel भूल जाइए, PPT हमने कभी बनाई होगी जिंदगी में, कंप्यूटर पे ज़्यादा काम नहीं किया होगा, सोफिस्टिकेशन नहीं होगी, हाउ टू मतलब डील विद पीपल व्हेन इट कम्स टू मैनेजमेंट, एस्पेशली ऑन शोर, मेकिंग गुड रिज्यूमेस, एग्जैक्टली एवरीथिंग, राइट. तो हाँ, तो ये सारे चैलेंजेस भी थे. तो यू हैव टू अंडरस्टैंड कि नॉट ओनली मुझे वहाँ पे जो वहाँ का कोहॉर्ट है, एंड बेयर इन माइंड कि UCL यूनिवर्सिटी कॉलेज लंदन इज़ अ रियली गुड यूनिवर्सिटी. आप उसकी QS वर्ल्ड रैंकिंग देखेंगे तो आई थिंक टॉप 10 में आती है वो फॉर मास्टर्स प्रोग्राम. तो वहाँ पे देयर वाज अ गुड कंपटीशन, गुड कोहॉर्ट, गुड एक्सपोजर, लेकिन एट द सेम टाइम गुड चैलेंजेस एज वेल. चैलेंजेस, वहाँ पे मेरा टारगेट था कि मुझे क्लास में आई हैव टू स्टे ऑन द टॉप या टॉप फ्यू पीपल्स, बट एट द सेम टाइम मुझे अपने जॉब सर्च भी एक्टिवली करनी थी. तो मैंने वहाँ पे स्टार्ट किया अपना डे टाइम में जो अपनी नॉर्मल कॉलेज लाइफ होती है वहाँ पे, टू गेट माई सेल्फ अप टू स्पीड विद जो भी वहाँ पढ़ा रहे हैं. बहुत सारे इंजीनियरिंग में सॉफ्टवेयर भी यूज़ करते हैं जो मुझे नहीं, जिसकी नॉलेज थी, फ्लूइड डायनेमिक्स के, मैटलैब के, सिम्यूलिंक वगैरह के, सिम्यूलेशन के. तो वहाँ पे मैं दिन में उन पर फोकस कर रहा था एंड इवनिंग में जब बहुत सारे मेरे जो कलीग्स थे जो वेस्टर्न कंट्रीज थे विच वर मोर कम्फर्टेबल विद द कल्चर आउट देयर, वो अपना थोड़ा सोशलाइज कर रहे हैं, दे आर ट्राइंग टू हैव अ गुड सोशल फन एज वेल. मेरा टारगेट था कि मुझे जॉब सर्च करना है, मुझे फिगर आउट करना है कि मैं अपने मरीन एक्सपीरियंस को प्लस ये UCL की जो डिग्री मुझे मिलेगी, हाउ कैन आई पुट दैट टू द बेस्ट यूज़, हाउ कैन आई लैंड विद द बेस्ट ऑफर दैट आई कैन पॉसिबली अचीव. तो वहाँ पे मैंने शुरू किया ढूंढना कि मरीन इंडस्ट्री में कहाँ कहाँ अपॉर्चुनिटीज़ हैं. तो जो मुझे अपॉर्चुनिटीज़ दिखी एट दैट टाइम, अनफॉर्चुनेटली मुझे थोड़ा सीनियर लेवल पे दिखी, जो उस टाइम आई वॉज नॉट फीलिंग कम्फर्टेबल, आई वॉज नॉट फीलिंग कि आई एम एलिजिबल. जनरली जैसे चीफ इंजीनियर टाइप की सेलिंग जो कर चुके हैं उस लेवल की मुझे दिख रही थी. अच्छा, अगर चीफ एन की सेलिंग है, सपोज के मैं चीफ एन की सेलिंग कर रहा हूँ एंड इफ आई गो जॉइन UCL, सो आई विल हैव बेटर ऑप्शंस, बेटर. हाँ, डू यू फील सो? हाँ, आई डू फील सो. ओके, आपका चीफ इंजीनियर का जो एक्सपीरियंस है वो तो ऑब्वियसली बहुत इनवैल्यूएबल है, वो तो यू कैन नॉट जस्ट पे एंड गेट दैट एक्सपीरियंस, यू रियली वर्क हार्ड फॉर इट. बट एट द सेम टाइम UCL एंड लाइकवाइज जो अदर रेप्यूटेड यूनिवर्सिटीज़ हैं, वो आपको एक तो बहुत अच्छा वहाँ पे सॉफ्ट स्किल्स डेवलप कराती हैं, नॉट जस्ट टेक्निकल स्किल्स, सॉफ्ट स्किल्स. वहाँ पे जो रेगुलर उनके करिकुलम की जो एक्टिविटीज़ होती हैं वो बहुत आपको हेल्प करती हैं. प्लस एट द सेम टाइम UCL जैसी जो यूनिवर्सिटीज़ हैं राइट इन द सेंट्रल ऑफ लंदन, वहाँ पे एक्सपोजर बहुत अच्छा आपको मिलता है. तो हमारी यूनिवर्सिटीज़ में बहुत सारे शिपिंग कंपनीज़ भी आती थी, सेंट्रल लंदन में ऑफिसेज हैं, NYK का ऑफिस है, आई थिंक K-Line का भी है, लॉयड्स रजिस्टर, इनमारसैट का है, और प्रोफेशनल ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं जैसे IMRS एक प्रोफेशनल. तो इन सब से आपको एक्सपोजर बहुत मिलता है. तो मैंने थोड़ा सा सोशलाइज करना शुरू किया, थोड़ा सा टू फिगर आउट कि व्हाट आर दी अपॉर्चुनिटीज़ आउट देयर जो शायद मुझे दिख ना रही हूँ. तो उस इन कोर्स ऑफ दोज एक्टिविटीज़ मुझे पता चला कि कुछ कंपनीज़ हैं जो एक ग्रेजुएट ट्रेनिंग प्रोग्राम कराते हैं, एंड दैट इज़ अ ट्रेनिंग प्रोग्राम जो फोकस करता है कि आपकी स्किल सेट डेवलप करने में, एंड देन इट हेल्प्स यू फाइंड अ राइट जॉब इन दैट कंपनी. तो उसी सिलसिले में मुझे एक रोल्स रॉयस करके कंपनी है, वन ऑफ द बेस्ट कंपनीज इन द वर्ल्ड आई कैन सी गाइस. रोल्स रॉयस सबको पता है कार के लिए, बट वो शिप के लिए बहुत बड़े बड़े मैन्युफैक्चर करती है मशीनरीज. एब्सोल्युटली. तो मेरा रोल्स रॉयस में थोड़ा सा अटेंशन गया. रोल्स रॉयस जैसा आपको पता होगा कि कारें बनाती हैं, बट एट द सेम टाइम वो जो हमारे सिविल एविएशन प्लेन्स होते हैं, बिजनेस जेट्स भी होते हैं, इन सब के इंजन्स बनाती हैं, जैसे ट्रेंट 700, ट्रेंट 800, ये सब इंजन्स. और उन्हीं का डिफेंस में भी बहुत ज़्यादा स्कोप है. तो वो सारे इंजन्स हैं और जो नेवल शिप्स होते हैं उनमें भी वो इंजन लगते हैं. तो वहाँ पे मुझे एक थोड़ा सा आई कुड सी कि देयर इज़ सम स्किल सेट जो मेरे पास है विच माइट बी ऑफ यूज़ टू देम एंड दे माइट
दे माइट वॉन्ट टू हायर मी एक्चुअली. तो मैंने उनके ग्रेजुएट प्रोग्राम में अप्लाई किया. इट वॉज अ वेरी कम्बरसम इवेंट. काफ़ी सारे उसमें स्टेजेस थी उनको उनको पार करने की. एंड एज यू कैन इमेजिन कि वहाँ पे रोल्स रॉयस बीइंग वन ऑफ द बेस्ट इन द इंडस्ट्री, दे रियली वांटेड क्वालिटी. उनका ऐसा नहीं है कि अगर उनके पास 50 वैकेंसीज हैं तो वो 50 फिल ही करनी है. दे विल ओनली हायर सो मेनी पीपल जहाँ पे उन्हें लगे कि वो बेंचमार्क उनका मीट कर रहे हैं. तो फिर चैलेंज ये था कि हाउ डू आई क्रैक दिस एग्ज़ाम. तो वहाँ पे मैंने समझा उसको व्हाट इज़ द प्रोसीजर, व्हाट स्किल सेट डू आई नीड. कॉलेज में उन चीज़ों पे मैंने फोकस किया जहाँ पे मुझे देखा कि रोल्स रॉयस विल बी इंटरेस्टेड इन माई प्रोफाइल. मैंने देखा कि रोल्स रॉयस आजकल इलेक्ट्रिक प्रोपल्शन में दे आर कीन, ऑटोनॉमस शिपिंग में दे आर क्वाइट कीन. तो मैंने मेरे जो यूनिवर्सिटी के सब्जेक्ट्स थे, मेरे पास ऑप्शन था कि मैं मैकेनिकल प्रोपल्शन या इलेक्ट्रिक प्रोपल्शन में से चूज़ करूँ. तो मैंने इलेक्ट्रिक प्रोपल्शन वाले चूज़ करे सब्जेक्ट्स जहाँ पे मुझे एडवांस्ड इंडक्शन मोटर्स के बारे में सीखने को मिला. पल्स विद मॉड्यूलेशन ड्राइव्स होती हैं जो स्पीड कंट्रोल के लिए यूज़ होती हैं प्रोपल्शन मोटर्स में, उनके बारे में पता चला. तो वो सारे जो चीज़ें हैं, मतलब ये कुछ चीज़ें हैं, यू कैन नॉट प्लान एवरीथिंग इन एडवांस, यू शुड हैव अ प्लान. बट आई वुड से जो अगेन मुझे शिपिंग ने सिखाया है कि यू शुड बी फ्लेक्सिबल सिचुएशन के हिसाब से, हाउ यू हैव टू मोल्ड योर सेल्फ एंड अडेप्टेबिलिटी. एग्जैक्टली. तो उससे मुझे थोड़ी हेल्प मिली एंड देन ऑब्वियसली फिर थोड़ा सा हार्ड वर्क एंड थोड़ी सी लक से आई गॉट थ्रू. एंड फिर आई थिंक विद इन 6 months जब मेरी एजुकेशन वॉज स्टिल हाफ वे थ्रू आई हैड ऑफर लेटर. कॉन्ग्रेचुलेशंस. आई वॉज रियली कम्फर्टेबल कि चलो भाई आई थिंक आई हैव मेड द राइट डिसीजन ऑफ गिली coming here. Great. So graduate training program done, Rolls-Royce selected. How was your journey in Rolls-Royce? By you will be working with mixed crowd, now there will be talented people out there, and your job profile was of a graduate trainee engineer. Correct. No. That is correct, right? Graduate trainee engineer. So now what's next? Okay, so graduate trainee program, it was for a span of 1.5 years, 18 months. तो 18 months में उन्होंने मुझे अपॉर्चुनिटी दी कि मैं उनके अलग अलग बिजनेसेस में 4 to 5 months के प्लेसमेंट्स करूं. आई हैड रियल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, नॉट जस्ट कि मैं वहां पे देख रहा हूं क्या हो रहा है, बट एट द सेम टाइम मुझे लर्निंग अपॉर्चुनिटीज़ भी मिल रही थी. तो मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ थी जो मैं फुलफ़िल कर रहा था, प्लस आई हैड ट्रेनिंग बजट जो मैं यूज़ कर सकता था टू डेवलप न्यू स्किल सेट्स. तो वहाँ से मुझे थोड़ा थोड़ा सॉफ्टवेयर में इंटरेस्ट डेवलप हुआ. मैं शिपिंग साइड में ही था पर शिपिंग साइड के सॉफ्टवेयर में मेरा इंटरेस्ट डेवलप हुआ. तो वहाँ पे मैंने कुछ एक प्लेसमेंट में एक इलेक्ट्रिक शिप है उसका सिमुलेशन प्रोग्राम डेवलप करना था ताकि हम शिप पे इंस्टॉलेशन करने से पहले अगर हम कंप्यूटर पे पूरा सिमुलेट कर पाएँ कि भाई शिप में 4 इंजन्स लगे हैं, दिस इज़ द लोड डिमांड, क्या ये इंजन्स लोड डिमांड मीट कर पा रहे हैं, जब भी कोई बड़ी मशीनरी स्विच ऑन होती है जो वोल्टेज सर्ज होती है क्या ये इंजन्स. तो वो सारा सिमुलेशन मैंने सीखा जो मैटलैब सिम्यूलिंग में मैंने सीखा. तो वहाँ से मुझे काफ़ी मज़ा आया, मतलब आई वॉज रियली इंटरेस्टेड. मैं अपना शिपिंग एक्सपीरियंस भी यूज़ कर पा रहा था बट एट द सेम टाइम आई वॉज लर्निंग समथिंग न्यू एंड समथिंग रियली एनरिचिंग माई अंडरस्टैंडिंग ऑफ इंजीनियरिंग. तो मैंने वो किया. तो ये करके जब मैं फाइनली मेरा टाइम पूरा हुआ देन दे ऑफर्ड मी अ फ्यू रोल्स. उन्होंने मुझे सिविल एविएशन में भी एक रोल ऑफर किया और एक मुझे मरीन में भी किया. तो मुझे थोड़ा मरीन बायस था मैं एंड दैट रोल वॉज रियली वॉट आई वॉन्टेड टू डू. तो उनकी जो इंजन कंट्रोल्स की टीम है उसमें मुझे रोल मिला एज अ सिस्टम्स इंजीनियर. तो वॉट इज़ इंजन कंट्रोल्स? तो इंजन कंट्रोल्स जो उनके नेवल गैस टर्बाइंस होते हैं उनका जो कंट्रोल सिस्टम होता है, तो गैस टर्बाइन बींग द मैकेनिकल पार्ट एंड कंट्रोल सिस्टम बींग द इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स एंड सॉफ्टवेयर पार्ट जो उस इंजन को चला रहा है. बेयर इन माइंड द इंजन्स आर वेरी कॉम्प्लिकेटेड, तो बहुत सारे ऑटोमेशन उसमें चाहिए होंगे बिकॉज एक नेवल शिप या किसी नॉर्मल शिप में भी जो ऑपरेटर होगा ही विल जस्ट कमांड कि भाई इंजन स्टार्ट हो एंड देन देर आर सो मेनी चेक्स विच आर डन इन द बैकग्राउंड ऑटोमेटिकली. सारी चीज़ें खुद होती हैं, इंजन क्रैंकिंग से लेकर के इंजन ऑन लोड आता है एंड देन यू कैन मेक यूज़ ऑफ द पावर. तो इंजन कंट्रोल्स टीम में मुझे जॉब मिला. तो वहाँ पर रोल्स रॉयस का MT-30 करके एक नेवल गैस टर्बाइन है. MT-30 का मतलब है कि वो 30 मेगावाट का वो पावर प्लांट होता है जो नेवल शिप्स में यूज़ होता है जनरली. कमर्शियल शिप्स में भी होता है बट नेवल शिप्स में ज़्यादा क्योंकि नेवल शिप्स में उनकी पावर रिक्वायरमेंट ज़्यादा होती है. जब ज़रूरत पड़े दे आर नॉट सो मच इंटरेस्टेड इन द फ्यूल इकोनॉमी, दे आर सो मोर इंटरेस्टेड इन कि जब उन्हें व्हेन दे हैव टू गेट आउट ऑफ द हार्म्स वे वो 25, 30, 35 knots पे तुरंत निकल जाए, तो उसके लिए दे नीड अ लॉट ऑफ पावर एंड हेंस द गैस टर्बाइन. तो वहाँ पे मैंने सीखा कि इंजन कंट्रोल सिस्टम हाउ डज इट वर्क,
उसमें जो सेंसर्स होते हैं, एक्चुएटर्स होते हैं, इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स होते हैं, एंड ओवरऑल जो उसका ऑपरेटिंग सिस्टम होता है जो पूरा मैनेज करता है, तो उसकी टेक्नोलॉजी मैंने सीखी. और उस टीम में मेरे पास ऑप्शन थे इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड सॉफ्टवेयर में जाने का. तो अगेन मेरा थोड़ा सा, अब आप देख रहे हैं कि मरीन का बैकग्राउंड था, थोड़ा सा सॉफ्टवेयर का एक्सपीरियंस आ गया था, तो वो मुझे एक नेचुरल चॉइस लगी जहाँ पे आई वांटेड टू डेवलप सम एक्सपर्टीज़. तो वहाँ पे फिर मैंने सी प्रोग्रामिंग एंड सी प्लस प्लस, जो आई थिंक आई वुड से कि एम्बेडेड सॉफ्टवेयर में सबसे ज़्यादा यूज़ होती हैं, 70-80%, उन प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस पे फोकस करना शुरू किया. आई वांट टू स्टॉप यू ओवर हियर. ओके, नाउ अक्षय, मिस्टर अक्षय भट्ट इज टॉकिंग अबाउट सी प्लस प्लस. जितना मुझे याद है, व्हेन यू वर इन कॉलेज, आई गेस इन थर्ड और फिफ्थ सेमेस्टर वी हैड सी प्लस प्लस. एंड पीपल लाइक अस यूज्ड टू स्ट्रगल कि सी के बाद कोलन लगाना है कि सेमी कोलन लगाना है. एंड ही वॉज वन ऑफ दोस गाइज, आई रिमेंबर, राइट? एंड हियर इज दिस गाय जो कि सी प्लस प्लस कॉलेज में नहीं सीखा. आई गेस इफ यू लर्नड आउट देयर, इट वुड हैव हेल्प यू ट्रेमेंडसली टुडे, वुड इट? I think it will definitely have given me a head start. हाँ, अगर मैंने कॉलेज में थोड़ा सा और उस चीज़ पे फोकस किया होता तो एक हेड स्टार्ट अच्छे लेवल मिल जाता. Absolutely. तो you have to start again at a stretch with as a beginner's mindset. But what paid off was persistence. कि भूख थी कि करना था इस बार. लेकिन हाँ, लेकिन मैं अगेन ये कहूँगा कि आई थिंक मरीन इंजीनियरिंग इज़ वेरी यूनिक, क्योंकि वो आपको एज कम्पेयर टू एनी अदर मेन स्ट्रीम इंजीनियरिंग लाइक मैकेनिकल और सिविल और केमिकल, मरीन इंजीनियरिंग गिव्स यू एन एक्सपोजर इन ऑल दीज डिफरेंट टेक्नोलॉजी. ऑल दीज, राइट? इलेक्ट्रॉनिक्स हो, इलेक्ट्रिकल हो, मरीन हो, मैकेनिकल हो, एब्सोल्युटली एवरीथिंग, हर थर्मोडायनेमिक्स, हर चीज में इट गिव्स यू, आई वुड से, अ डिसेंट लेवल ऑफ एक्सपोजर. तो इफ यू आर सीरियस अबाउट योर करियर, आई वुड स्ट्रांगली एडवाइस कि मरीन इंजीनियरिंग प्रोग्राम को आप बहुत सीरियसली लें. यहाँ पे बेसिकली यू कैन थिंक ऑफ इट इन दिस वे कि रादर देन एक इंजीनियरिंग फंक्शन, यहाँ पे आपको 5 या 6 डिफरेंट इंजीनियरिंग फंक्शन मिल रहे हैं जो फ्यूचर में आप, यू कैन चूज वन ऑफ देम एंड यू कैन बिल्ड अ रियली गुड करियर आउट ऑफ इट, प्रोवाइडेड यू पे अटेंशन एंड यू आर सीरियस अबाउट दो सब्जेक्ट्स. सो यहाँ पे आपको एक अपॉर्चुनिटी मिल रही है सब सीखने की, जो मरीन इंजीनियरिंग को बहुत डिफरेंट एंड यूनिक बनाता है फ्रॉम एनी अदर इंजीनियरिंग, आई वुड से. सो एनीवेज, कमिंग बैक टू द पॉइंट जो कि लॉस्ट हो गया, तो सी प्लस प्लस में आपका इंटरेस्ट आया, अब आपका सॉफ्टवेयर इंटरेस्ट आया. तो जितना आई अंडरस्टैंड आपका रोल डिफरेंट था, so suddenly you were interested in software, so again the struggle started from scratch. बिल्कुल, अगेन वही. तो एक वो जो माइंडसेट मुझे मिला था मरीन में और जो थोड़ा UCL के एक्सपीरियंस में था, तो मैं अपना डे जॉब कर रहा था सिस्टम्स इंजीनियरिंग, जिसमें मेरा रोल था वॉज मोर अबाउट राइटिंग रिक्वायरमेंट्स, राइटिंग वेरिफिकेशन टेस्ट स्ट्रैटेजीज, जो सिस्टम्स हम लोग डेवलप कर रहे थे, इंजन कंट्रोल सिस्टम, बट और सॉफ्टवेयर में थोड़ा एक्सपोजर था. बट हाँ, इन माई ओन फ्री टाइम आई अगेन स्टार्टेड लर्निंग C programming language. I started with actually C++, but very quickly I realized ki C++ is a really difficult language to start. And then people suggested, and I again did my own research ki let's start with C programming language, which is a fundamental block, building block, jo maine seekhi. Maine Python programming seekhi, which is very very important in today's world, jispe hum wapas aayenge. And jab mera C pe थोड़ा सा कंफर्टेबल हो गया था, एट पाइथन में मुझे एक जनरल प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस के कॉन्सेप्ट समझ में आने लगे थे, क्लासेस क्या होती हैं, स्ट्रक्चर्स क्या होते हैं, हायरार्की क्या होती है, ये सब चीज़ें, देन आई स्टार्टेड फोकसिंग ऑन C++. तो ये मुझे पता था कि ये मेरा एक इकोसिस्टम है जो मुझे सीखना है. एंड वंस आई एम कम्फर्टेबल फ्लोटिंग इन दिस इकोसिस्टम, देन देर इज नो लिमिट टू व्हाट कैन बी अचीव. तो ये सारे जो टूल्स हैं, ये सीखने के बाद आई वॉज एबल टू टेक अप इम्पॉर्टेंट रोल्स इन द टीम इन द सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग. जो हमारी इलेक्ट्रॉनिक्स होती हैं, उसके लिए प्रोग्राम्स लिखना, जो इंजन से सेंसर से डेटा कलेक्ट होता है, जो एक्चुएटर्स आपके वॉल्व्स वगैरह इंजन में खोलते हैं, तो वो सारे छोटे छोटे इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स होते हैं जिनमें सॉफ्टवेयर होता है, जिसको हम एम्बेडेड सॉफ्टवेयर कहते हैं. क्योंकि वो अनलाइक एक लैपटॉप में जो सॉफ्टवेयर होता है विच इज़ अ जनरल पर्पज़ ऑपरेटिंग सिस्टम, इन छोटे छोटे इलेक्ट्रॉनिक मॉड्यूल्स में बहुत ही लिमिटेड मेमोरी होती है. तो अगेन बहुत ही लिमिटेड रिसोर्सेज में यू हैव टू हैव मैक्सिमम एफिशिएंसी, एंड यू कैन थिंक अबाउट इट कि इंजन इज़ कंटिन्यूसली रनिंग एंड ये सॉफ्टवेयर उसको मॉनिटर कर रहा है. एंड ये इंजन इतने पावरफुल होते हैं कि अगर इफ देयर इज़ अ प्रॉब्लम द इंजन नीड्स टू बी शट डाउन इंस्टेंटली, अदरवाइज इट कैन बी अ कैटास्ट्रोफिक इवेंट. तो ये सॉफ्टवेयर नीड्स टू रन वेरी वेरी क्विकली, एवरी मिली सेकेंड दिस सॉफ्टवेयर नीड्स टू बी एबल टू रीड डेटा एंड बी एबल टू मॉनिटर द इंजन. तो ये सारी टेक्नोलॉजीज़ के बारे में सीखने को मिला. एंड अभी मैं एक्चुअली आई एम प्लानिंग टू जॉइन अ न्यू कंपनी, मुझे एक ऑफर आया है जहाँ पे आई विल बी यूजिंग दी सॉफ्टवेयर स्किल्स टू डेवलप डिफेंस सिस्टम्स
तो इट विल बी वेरी चैलेंजिंग बट वेरी इंटरेस्टिंग एंड नाउ आई फील इन अ वेरी गुड पोजिशन कि मैंने ये सारा सॉफ्टवेयर सीखा विच आई अप्लाइड इन द डिफेंस इंडस्ट्री बट मोस्टली ऑन द इंजन साइड ऑफ थिंग्स. तो अब यही सॉफ्टवेयर डिफेंस सिस्टम्स में भी यूज़ करेंगे. एंड देखिए लर्निंग का तो कोई एंड नहीं होता है बट हाँ जो मरीन में एक एक्सपीरियंस मिला एक माइंडसेट मिला कि डू व्हाट यू आर व्हाट रियली इंटरेस्ट यू बट ऑलवेज हैव अ प्लान एंड बी अडेप्टेबल एंड फ्लेक्सिबल अबाउट इट. आई थिंक दैट रियली हेल्प. सो गाइज दिस वॉज आर फर्स्ट सेशन ऑन शिप टू शोर विद मिस्टर अक्षय भट्ट हुज जर्नी स्टार्टेड एज अ मरीन इंजीनियर डिड हिज एमएस टेक्निकल में करना चाहते थे जॉइंड रोल्स रॉयस आफ्टर हिज एमएस went as a system engineer from there today he is a software engineer if I can say like that agar main bolu transformation software engineer where he will be designing defense systems right so life has completely changed for all those people those are thinking out there ki nahi main aaj se 8 saal baad chief air banunga kya Akshay Bhatt nahi wohi socha hoga kuch saal pehle when he started ki main bhi is din chief air banunga but suddenly life has your own plans so all I want to say is all those marine engineers who are in college all those people who are fourth engineers third engineers If you want to shift, don't think twice, thrice. You will have to make that plunge. That leap of faith has to be there. Keep learning, keep growing. Struggles are going to be there. Persistence needs to be there. Hunger needs to be there. You are definitely going to succeed. And that's with us. Thank you, Akshay Bhatt ji, for joining us. And आपको नहीं पता कि आप एक बहुत बड़ा काम कर रहे हैं सर इन बच्चों के लिए मोटिवेट करने को कि मैं ये सीरीज आपके साथ स्टार्ट कर रहा हूँ I'll be getting most many of my friends out here, many of my seniors, those who shifted from marine engineering. Or from the ship side onto the shore side in different platforms to inspire them, to motivate them. Let's see how these people plan their future. Learning has no end and so does success. Thank you very much. Jai Hind, Jai Bharat, Jai Mata Di. Thank you everyone.